সেল টারবাইন। सो द एक्सियल टर्बाइन्स को डिवाइड किया जाता है दो टाइप के, दो टाइपের ডিভিশন আছে এক্সিয়াল টারবাইনে। একটা হচ্ছে প্রপেলার টারবাইন আর একটা হচ্ছে কাপলান টারবাইন। সো হোয়াট ইজ প্রপেলার টারবাইন? প্রপেলার টারবাইন মানে হচ্ছে এক্সিয়াল টারবাইন, আই হোপ অল ইউ নো এক্সিয়াল টারবাইন, আমি আগে বলে দিচ্ছি তবুও বলে দিচ্ছি, এক্সিয়াল টারবাইন মানে হচ্ছে যার ফ্লোটা হবে দ্য ফ্লো অফ দ্য ফ্লুইড থ্রু দ্য অ্যাক্সিস অফ দ্য রানার। তো রানারের অ্যাক্সিস দিয়ে থ্রু দিয়ে যদি কোনো ফ্লো হয় তাহলে তাকে বলা হয় এক্সিয়াল রিয়াকশন টারবাইন। এই অ্যাক্সিয়াল রিয়াকশন টারবাইনকে দুভাগে ভাগ করা যায়, একটা হচ্ছে প্রপেলার টারবাইন আর একটা হচ্ছে কাপলান টারবাইন। সো হোয়াট ইজ দ্য ডিফারেন্স বিটুইন পপুলার টারবাইন অ্যান্ড দ্য কাপলান টারবাইন? তো পপুলার টারবাইনের যে ব্লেডগুলো আছে সেগুলো ফিক্সড ব্লেড, ওগুলো মুভ করে না। বাট দ্য কাপলান টারবাইনের যে ব্লেডগুলো আছে দ্যাট আর অ্যাডজাস্টেবল, মানে যে পিচটা হয় সেটা ভ্যারিয়েবল হয়, ঠিক আছে? তো দিস আর দ্য টু টাইপ অফ টারবাইন। সো এই টারবাইনের কি কি পার্ট একবার দেখে নেওয়া যাক। সো এই যে এটা হচ্ছে টারবাইনের দুটো কেসিং, কেসিং একটা ভাগ। তো এটা একটা বড় পোর্শন, একটা ছোট পোর্শন কেসিং এর। এরপর একটা ডায়াগ্রাম দেখো সেখানে আরো ক্লিয়ার হয়ে যাবে। সো দ্য ওয়াটার ফ্লোস লাইক দিস, এরকম করে ওয়াটার ফ্লো হয়, ঠিক আছে? এটাকে বলে হাব, এটাকে বলে হাব। এর যে ডায়া তাকে বলা হয় ডাব, হাব ডায়া। এর বাইরে থাকে রানার, এগুলো হচ্ছে রানার, দিস আর দ্য রানার, যার উপর ব্লেড গুলো মাউন্টেড থাকে এবং তার উপর দিয়ে হচ্ছে ওয়াটার ফ্লো করে। আর এটা হচ্ছে শ্যাফ্ট, ঠিক আছে, মেন শ্যাফ্ট। তো মেন শ্যাফ্টটা হাবের সাথে জয়েন্ট আছে। মেন শ্যাফ্টের যে ডায়ামিটারটা হয় সেই ডায়ামিটারটা হাবের ডায়ামিটার একটু ছোট হয়, ঠিক আছে? অ্যান্ড দিস ইজ দ্য আউটলেট। তো ডিজেড ইজ দ্য আউটার ডায়া অ্যান্ড ডিবি ইজ দ্য হাব ডায়া। তো দিস ইজ অল অ্যাবাউট অ্যাক্সিয়াল ফ্লো রিঅ্যাকশন টারবাইন। অ্যান্ড এর কন্ডিশন কি হবে? এর কন্ডিশন ইজ লো হেড হাই ডিসচার্জ অ্যান্ড হাই স্পেসিফিক স্পিড। মতলব ইসকা জো হেড হ্যায় লো হেড পে কাম করেগা, ইসকা জো ডিসচার্জ হ্যায় ও হাই হোগা অ্যান্ড ইসকা জো স্পেসিফিক স্পিড হ্যায় ও হাই হোগা। অ্যান্ড দ্য নাম্বার অফ ব্লেড লুকেড ওভার দেয়ার 3 to 8, ঠিক আছে? সো নাম্বার অফ ব্লেড বহুত কম হ্যায়। তো আগার নাম্বার অফ ব্লেড কম হ্যায় তো এক অ্যাডভান্টেজ ভি হ্যায় অর এক ডিসঅ্যাডভান্টেজ ভি হ্যায়। What is the advantage? The main advantage that number of blade is low, that its friction is low. Friction kam ho jayega, blade kam hai, so friction kam ho jayega. Lekin jo blade ka loading hoga wo bahut zyada ho jayega. So that is the disadvantage. So let us see kya hota hai like actual rotor blade. So ek low head hota hai, like low head pond hota hai, udhar se water aata hai. तो ये जाता है फर्स्ट बड़ा वाला लोब पे, फिर बड़ा वाला लोब पे घूम के ऐसे आता है एंड देन इट फ्लोस थ्रू द एक्सिस ऑफ द टर्बाइन, ओके? सो यू कैन सी एंड दिस इज नोन एज द शाफ्ट। द शाफ्ट कास्टर से कनेक्टेड है, द शाफ्ट इज कनेक्टेड टू द जनरेटर एंड द जनरेटर इज कनेक्टेड टू द पावर लाइन व्हिच गिव द पावर और इट ट्रांसमिटेड थ्रू आवर हाउसेस, ओके? सो एक्सियल ফ্লো যে টারবাইন গুলো আছে সেগুলো সবসময় লো হেডে কাজ করে, হাই স্পেসিফিক স্পিড হয়, ঠিক আছে, অ্যান্ড হাই ডিসচার্জ হয়। অ্যান্ড ইন দ্য লোয়ার পোর্শন ইউ ক্যান সি দ্য ড্র্যাগ টিউব। লাস্ট দিন বলেছিলাম হোয়াট ইজ দ্য ফাংশন অফ ড্র্যাগ টিউব অ্যান্ড দেন ইট গোজ টু দ্য টেল রেস। সো দিস ইজ হাউ অ্যান অ্যাক্সিয়াল ফ্লো টারবাইন ওয়ার্কস। সো দেখতে হয় কি ইম্পর্টেন্ট ফর্মুলা। সো দিস ইজ দ্য রেডিয়াল টারবাইন। সো অ্যাজ দিস ইজ দ্য রেডিয়াল টারবাইন, যে ভেলোসিটি ডায়াগ্রাম গুলো হবে ইনলেট ভেলোসিটি ডায়াগ্রাম আউটলেট ভেলোসিটি ডায়াগ্রাম, ইট ইজ লাইক দ্য রেডিয়াল ফ্লো ভেলোসিটি ট্রায়াঙ্গেলস। সো অলরেডি সেগুলো ড্র করা হয়ে গেছে, ঠিক আছে? তাহলে এখানে কি কি মনে রাখতে হবে, কি ইম্পর্টেন্ট পয়েন্ট গুলো অ্যান্ড ইম্পর্টেন্ট ইকুয়েশন গুলো আমি বলে দেব। সো প্রথম যেটা মনে রাখতে হবে সেটা ডিসচার্জ। ডিসচার্জটা কি? কিউ ইজ ইকুয়াল টু পাই বাই ফোর ইন্টু ডি জিরো মাইনাস ডিবি, ডি জিরো স্কোয়ার মাইনাস ডিবি হোল স্কোয়ার ইন্টু ডি এফ ওয়ান। ये जो वी एफ ऑन है ये फ्लो वेलोसिटी है। फ्लो वेलोसिटी मतलब जो इनलेट वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट है उसको हम वी एफ ऑन बोलते हैं एंड उसको फ्लो वेलोसिटी बोलते हैं। सो जो एरिया है मतलब आउटर डाया मतलब इनर डाया, सो यू कैन से द रनर पोर्शन तक रनर है उसका जो एरिया है मल्टीप्लाइड बाई द वेलोसिटी ऑफ फ्लो। सो वी विल गेट द
ডিসচার্জ, ইউ নো ডিসচার্জ ইজ ইকুয়াল টু এ ইনটু ভি। ইম্পর্টেন্ট পয়েন্ট ক্যা হ্যায়, তো ইনলেট জো ভেলোসিটি অ্যাঙ্গেল হ্যায়, জো ইনলেট ভেলোসিটি অ্যাঙ্গেল কা জো ফ্লো ভেলোসিটিজ হ্যায়, ইনলেট ফ্লো ভেলোসিটি এন্ড দ্য আউটলেট ফ্লো ভেলোসিটিজ আর সেম। আপনি জো ফ্লো ভেলোসিটি হ্যায় ইট ফ্লো কনস্ট্যান্ট রয়েগা থ্রু আউট দ্য ব্লেড না রানার ব্লেড। দেন হোয়াট ইজ ইউ ওয়ান, তো সো দ্য ইনলেট ব্লেড ভেলোসিটি ইজ সেম অ্যাজ দ্য আউটলেট ভেলোসিটি অ্যান্ড ইট ইজ নাথিং বাট পাই জি জিরো ইন্টু এন বাই সিক্সটি। এরিয়া অফ দ্য ফ্লো ক্যা হ্যায়, সো এরিয়া অফ দ্য ফ্লো হ্যায় দিস ইজ এরিয়া অফ দ্য ফ্লো, ইয়ে জো হ্যায় বিকজ এরিয়া মাল্টিপ্লাইড বাই দ্য ভেলোসিটি দ্যাস কাম দ্য ডিসচার্জ, সো ইয়ে হ্যায় এরিয়া অফ দ্য ফ্লো, ইউ ক্যান সি দিস ইজ দ্য এরিয়া অফ ফ্লো। সো দিজ আর দ্য ইম্পর্টেন্ট ফাংশন অফ আর ইম্পর্টেন্ট ফর্মুলাস ফর অ্যাকচুয়াল ফ্লো রিয়াকশন টার্বাইন আর ইউ ক্যান সে কাপলান টার্বাইন। ঠিক আছে, সো মে থিওরি পোর্শন কমপ্লিট কর রহা হুম ওয়ান বাই ওয়ান। আখির মে হম রিয়াকশন টার্বাইন কাজ সারে জো প্রবলেম হ্যায় একসাথ করেনগে। ফেল্টন কাজ প্রবলেম কর চুকে হ্যাঁ, বাকি হ্যাঁ ফ্রান্সিস কাজ প্রবলেম, ফির আজ হো গিয়া কাপলান কাজ প্রবলেম। সো এ জো প্রবলেম হ্যায় ইয়ে মে এক থিওরি বোল বোল দুঙ্গা, ফির উসকে বাদ হাম প্রবলেম সলভ করেনগে। ঠিক হ্যাঁ, হর এক চিজ পে এক এক করকে প্রবলেম সলভ। তো নেক্সট হ্যাঁ ড্রাগ টিউব, তো ড্রাগ টিউব কে বারে মে থোড়া সা ইন্ট্রোডাকশন মানে পেলেই দে দে চুকা হুম কি কোই ভি রিয়াকশন টার্বাইন হো উসমে ড্রাগ টিউব লাগতা হ্যায়। ঠিক হ্যাঁ, তো ইসকা পারপাস ক্যা হ্যায় দেখতে হ্যায়। তো ড্রাগ টিউব মতলব জো গ্র্যাজুয়ালি ইনক্রিজিং এরিয়া হ্যায় উসকো হাম বোলতে হ্যায় ড্রাগ টিউব, জো লাগতা হ্যায় টার্বাইন আউটলেট পে। ঠিক হ্যাঁ, অর জো জিসকা আদার পোর্শন ওপেন হোতা হ্যায় টেল ডিস্ক পে, টেল ডিস্ক পে সামবাইট ভি রহেগা, টেল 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 ডিস্ক পে উপর ভি রহ সকতা হ্যায়, লেকিন মোস্ট অফ দ্য কেসেস ইট ইজ সাবমার্জড আন্ডার দ্য টেল ডিস্ক। তো ইসকা পারপাস ক্যা হ্যায়, ইসকা জো মেইন পারপাস হ্যায় ড্রাগ টিউব কা ইজ দ্য ইনক্রিজ দ্য নেট হেড অন টার্বাইন, মতলব টার্বাইন কা জো নেট হেড হ্যায় वो इंक्रीज करता है। मैं लास्ट दिन बोल चुका हूँ कैसे वो नेट हेड को इंक्रीज करता है, आज भी फिर से दिखाऊंगा बाय डूइंग सम मैथमेटिकल कैलकुलेशन। ओके, अगर हम ड्रग टू लगा दिए सो टर्बाइन को हम क्या कर सकते हैं, सो एक्सियल फ्लो टर्बाइन हमेशा पानी से डूबा रहेगा। ठीक है, सो अगर हम टेललेस लगा देते हैं सो ये जो सॉरी ड्रग टू लगा देते हैं सो टर्बाइन को हम टेललेस के ऊपर लगा सकते हैं। इसका एडवांटेज क्या है कि अगर कोई भी मेंटेनेंस का काम है तो क्या होगा, सो हम इजीली टर्बाइन को ऑपरेट कर सकते हैं क्योंकि ये टेललेस से ऊपर है। ठीक है, और इसका पर्पस क्या है, इसका पर्पस है जो काइनेटिक एनर्जी जो वेस्ट हो रहा था उसको पेशा एनर्जी पे कन्वर्ट करता है। ठीक है, जो काइनेटिक एनर्जी था उसको पेशा एनर्जी पे कन्वर्ट कर करता है सो दैट कि पानी का बैक फ्लो वापस पानी और एयर जो भी हो उसका बैक फ्लो अंदर ना चला जाए। क्योंकि हम बोल चुके हैं कि जो रिएक्शन टर्बाइन है उस रिएक्शन टर्बाइन का जो आउटलेट का प्रेशर होता है वो बहुत कम हो जाता है, यानी इतना कम हो जाता है कि एटमोस्फेयरिक प्रेशर से नीचे भी चला जाता है। तो अगर ये एटमोस्फेयरिक प्रेशर से नीचे चला गया सो एटमोस्फेयर से एयर अंदर घुस जाएगा और जो टेललेस का जो पानी है वो भी अंदर घुस सकता है। तो दैट्स व्हाई वी यूज द ड्रग ट्यूब सो दैट that kinetic energy is converted into pressure energy and ye jo air aur jo water ka backflow hai ye jate ho nahi sakta, theek hai, so that it can resist the backflow of your water and air, theek hai. So kitna type ka draft tube hai, so draft tube hai mainly char type ka, so first hai conical draft tube, iska efficiency 90%, fir hai simple elbow type फिर है सिंपल एल्बो टाइप जिसका एफिशिएंसी है 65%, फिर है मूडी सेपरेटिंग ट्यूब, दिस इज द 85% एफिशिएंसी है। इसका जो मेन फंक्शन है, इसका जो VW2 है मतलब जो रेडियल कंपोनेंट है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है आउटपुट वेलोसिटी का, दैट इज जीरो होता है अगर मूडी हम यूज करते हैं तो। ठीक है, और मूडी बहुत एफिशिएंट है और इसका जो स्पेस है ये बहुत कम लगता है। एंड लास्ट वन इज द सर्कुलर इनपुट एंड रेक्टेंगुलर आउटपुट, तो सर्कुलर इनपुट लुक एट ओवर देयर, दिस इज सर्कुलर इनपुट, दिस इज रेक्टेंगुलर आउटपुट। ओके, सो इसका जो एफिशिएंसी है ये 80% है एंड ये भी लेस स्पेस लेता है। जनरली वी यूज दिस सर्कुलर इनपुट एंड रेक्टेंगुलर आउटपुट जनरली, बट बाकी सब भी ड्रॉप यूज होता है, इट इज एज पर द रिक्वायरमेंट।
मतलब कौन सा कंडीशन में कौन सा ड्रग ट्यूब चाहिए, ये डिजाइन के ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। सो दिस इज द मेन फंक्शन ऑफ ड्रग ट्यूब। अब हम देखेंगे इसका कैलकुलेशन। सो ये है तुम्हारा ड्रग ट्यूब, ये है तुम्हारा ड्रग ट्यूब, ये है ड्रग ट्यूब, ये है टेल रेस, ठीक है। सो टेल रेस के अंदर ये जो ड्रग ट्यूब है समाज है कितना भाई, वाई एम आर। ये है तुम्हारा फ्री फ्री सरफेस, दैट इज अ टेल टेल रेस, एंड इसके ऊपर है एयर, तो जो प्रेशर होगा वो होगा एटमोस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। ये जो पॉइंट वन है, ये जो पॉइंट वन है, ये है जो इनलेट है, मतलब जो टर्बाइन के इनलेट है वो है पॉइंट वन, ठीक है। और ये जो टू है ये टर्बाइन का आउटलेट है, जो मटेरियल फ्लो टर्बाइन है, जो रिएक्शन टर्बाइन है उसका आउटलेट है, ठीक है। सो ये जो टर्बाइन का जो आउटलेट है वो टेल रेस के फ्री सरफेस से जेट हाइट तक ऊपर में है, एंड आई टोल्ड यू दैट ड्रग ट्यूब वाई हाइट तक सबमर्ज है, मतलब टोटल ड्रग ट्यूब का हाइट कितना हुआ, जेट प्लस वाई, ओके, मतलब 2.3 पॉइंट से जेट प्लस वाई हाइट पे है। नाउ हम क्या करेंगे, हम करेंगे इसमें बार्नुलीज इक्वेशन अप्लाई करेंगे। कौन सा पॉइंट में बार्नुलीज इक्वेशन अप्लाई करेंगे, अब बार्नुलीज इक्वेशन अप्लाई करेंगे पॉइंट टू एंड पॉइंट थ्री, बिकॉज हम हमको सिर्फ ड्रग ट्यूब से मतलब है, और ऊपर वाला पोर्शन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं क्या होता है, सो हमको मतलब है ड्रग ट्यूब का, ठीक है। सो वी विल अप्लाई द बार्नुलीज इक्वेशन ओवर हियर, मतलब प्रेशर हेड प्लस काइनेटिक हेड प्लस द डेटम हेड इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट। सो पी टू इधर का प्रेशर क्या होगा, पी टू बाई रो जी, वेलोसिटी हेड होगा बी टू स्क्वायर बाई टू जी, एंड जो हाइट है दैट मीन्स ये टोटल हाइट, ये टोटल हाइट है, हाँ ये टोटल हाइट, ये टोटल कितना है जेड प्लस वाई इज इक्वल टू, हम इधर बार्नुलीज इक्वेशन अप्लाई करेंगे थ्री पे, सो इट इज पी थ्री बाई रो जी प्लस बी थ्री स्क्वायर बाई टू जी प्लस जीरो, क्योंकि जो डेटा मेड है बिकॉज इसको हम रेफरेंस ले लिया, थ्री को हम रेफरेंस लिया, सो जो हाइट होगा वो जीरो है, एंड एच एफ मतलब जो फ्रिक्शनल लॉस है इन द ड्रग ट्यूब, मतलब हम ये रियल फ्लूइड के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। सो हमने देख चुके, हम लोग देख चुके व्हाट इज द इक्वेशन व्हेन वी अप्लाई द बार्नुलीज इक्वेशन इन पॉइंट टू एंड पॉइंट थ्री, क्या क्या है, बी टू बाई रो जी प्लस बी टू स्क्वायर बाई टू जी प्लस जेड प्लस वाई प्लस पी थ्री बाई रो जी प्लस पी थ्री स्क्वायर बाई टू जी प्लस जीरो प्लस एच। नाउ व्हाट इज पी थ्री बाई रो जी, व्हाट इज पी थ्री बाई रो जी, सो पी थ्री बाई रो जी वी कैन से दैट द एटमोस्फेरिक प्रेशर प्लस द फ्लूइड प्रेशर अप टू हाइट एट, वाई बिकॉज द फ्लूइड इज इन स्टैटिक कंडीशन, सो इफ द फ्लूइड इज इन स्टैटिक कंडीशन सो वी कैन यूज द फॉर्मूला of getting pressure differences, how, तो जो पहले मैं static पर आ रहा था तब मैंने बोल चुका हूँ कि P is equal to H rho G, और तुम पढ़ भी चुके हो P is equal to H rho G, so P3 will be PA by rho G plus H rho G by rho G, so it will come only H, so H कितना इधर, इधर H है Y, so it will come, so p3 will come, so p3 will come pa by rho g plus y, okay। now ye dekho left hand side pe bhi y hai isko cut do, right hand side pe bhi y hai isko cut do, so equation kya aa jayega, so equation aa jayega p2 by rho g plus v2 square by 2g plus z is equal to pa by rho g plus v3 square by 2g plus h। humko nikalna kya hai, humko nikalna hai p2 by rho g क्यों, ये हम देखते हैं क्यों निकल रहा है। सो पी टू बाई रो जी क्या है, इस सबको इधर भेज दो, सो पी ए बाई रो जी माइनस जेड माइनस बी टू स्क्वायर माइनस बी थ्री स्क्वायर बाई टू जी प्लस एच ए, ठीक है। नाउ हम मैं एक बार बोल चुका हूँ कि कैविटेशन क्या है, कैविटेशन कैविटेशन क्या है, कैविटेशन मतलब है मान लो कोई फ्लूइड है उसका एक वेपर प्रेशर रहता है, ठीक है। अब वेपर प्रेशर क्या है, वेपर प्रेशर है मान लो एक कंटेनर पे एक फ्लूइड है लाइक दिस, ठीक है। सो फ्लूइड विल ट्राई टू इवापोरेट, ये फ्लूइड इवापोरेट होगा
एंड वेपर बन जाएगा, ठीक है। वो वेपर इस फ्लूइड का सरफेस पे जो प्रेशर देता है उसको हम कहते हैं वेपर प्रेशर, ठीक है। इस वेपर प्रेशर का एक फंक्शन है, अगर कोई भी फ्लूइड का प्रेशर वेपर प्रेशर से नीचे चला जाता है देन इट स्टार्ट बॉइलिंग, मतलब बॉइलिंग स्टार्ट हो जाता है, मतलब जो फ्लूइड है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और यू कैन से वाटर वेपर पे कन्वर्ट हो जाता है, और वेपर प्रेशर के ऊपर है तो कोई दिक्कत नहीं है, फ्लूइड जो वाटर है वो गैस में कन्वर्ट नहीं नहीं होगा और वेपर पे कन्वर्ट नहीं होगा अनटिल और अदरवाइज इवापोरेशन इज प्रेजेंट देयर। सो इवापोरेशन इज वेरी लेसर इफेक्ट, लेकिन हम लोगों का जो मेन चीज है वो है वेपर प्रेशर। तो मान लो मैंने बोल चुका हूँ कि ये जो P2/ρg है ये एटमोस्फेरिक प्रेशर से कम है, कितना कम है, दिस मच अमाउंट ऑफ कम है, इफ वी नेग्लेक्ट दिस फ्रिक्शन लॉस एंड फ्रिक्शन लॉस इज वेरी लेस विद रिस्पेक्ट टू अदर वैल्यू, सो ये यू कैन सी दैट द प्रेशर इज वेरी मच लेस देन द एटमोस्फेरिक प्रेशर, ओके। सो अगर एटमोस्फेरिक प्रेशर से नीचे हो जाता है मतलब इट हैज अ टेंडेंसी टू गो टू द वेपर प्रेशर। तो मान लो जो प्रेशर है वो वेपर प्रेशर पे आ गया तो क्या होगा, तो जो पानी है वो तो पानी भाप बन जाएगा उसी टेम्परेचर पे, क्यों, क्योंकि उसी टेम्परेचर पे उसका जो प्रेशर है वो वेपर प्रेशर से नीचे चला गया, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो बबल्स है, ये जो बबल्स फॉर्म होगा, ये जो बबल्स फॉर्म होगा, ये बबल्स क्या करेगा, जिधर हाई प्रेशर जोन है, हाई प्रेशर जोन है उधर जाके ब्लास्ट हो जाएगा, बॉम्बार्ड हो जाएगा, जैसे पटाखा फूटता है ना ऐसा फूटेगा, इधर जिधर हाई प्रेशर जोन है, और टर्बाइन में हाई प्रेशर जोन किधर होता है, ब्लेड पे होता है, तो ये ब्लेड पे जाएगा, अब ब्लेड पे जाके बॉम्ब, जस्ट लाइक अ बॉम्ब इट विल ब्लास्ट, सो इट विल इरोड, मतलब जो ब्लेड का जो सरफेस है उसको इरोड कर देगा, वो नहीं चाहिए क्योंकि टर्बाइन ब्लेड कॉस्टली है, इसकी रिलायबिलिटी हाई होना चाहिए। सो हम लोग जब भी डिजाइन कर रहे हैं कोई भी ड्राफ्ट ट्यूब का, तो हमको ध्यान में रखना चाहिए कि ये कैविटेशन ना हो, क्योंकि अगर कैविटेशन हो गया तो भाई बहुत दिक्कत है, ठीक है। सो दिस P2/ρg इज ऑलवेज ग्रेटर देन PV/ρg, पी मतलब वेपर प्रेशर, टू अवॉइड द कैविटेशन, टू अवॉइड द कैविटेशन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है, व्हाट इज द एफिशिएंसी ऑफ अ ड्राफ्ट ट्यूब ETRD, तो देखते हैं व्हाट इज द एफिशिएंसी ऑफ ड्राफ्ट ट्यूब। एफिशिएंसी ऑफ द ड्राफ्ट ट्यूब है द नेट गेन इन द प्रेशर हेड, द नेट गेन इन द प्रेशर हेड बाय द वेलोसिटी हेड इन द एंट्रेंस ऑफ द ड्राफ्ट ट्यूब। देखो कोई भी एफिशिएंसी हो, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, कोई भी एफिशिएंसी हो इस दुनिया में, ठीक है, वो एफिशिएंसी सिर्फ आउटपुट बाय इनपुट होता है। सो अगर हम ड्राफ्ट ट्यूब का भी एफिशिएंसी पकड़ लेते हैं तो वो भी हो जाएगा आउटपुट बाय इनपुट। नाउ व्हाट इज द आउटपुट ऑफ टर्बाइन, ये हम कैसे आउटपुट ऑफ ड्राफ्ट ट्यूब कैसे पता चलेगा। सो ये थोड़ा सोचने के लिए, थोड़ा सोचो, ये सोचने के लिए तुमको लगेगा कि टर्बाइन का आउटपुट है क्या, ड्राफ्ट ट्यूब का आउटपुट है क्या। तो ड्राफ्ट ट्यूब का जो फंक्शन है वही ड्राफ्ट ट्यूब का तुम्हारा आउटपुट है। ड्राफ्ट ट्यूब का फंक्शन क्या है, जो काइनेटिक एनर्जी है उसको वेस्ट एनर्जी पर कन्वर्ट कर दो भाई, क्योंकि जो काइनेटिक एनर्जी वेस्ट हो रहा था उसको वो प्रेशर हेड पे कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। सो वी कैन से जितना भी काइनेटिक एनर्जी पे, काइनेटिक हेड पे, जितना भी काइनेटिक हेड पे तुम्हारा काइनेटिक हेड पे चेंजेस होता है दैट इज द आउटपुट, ठीक है। तो काइनेटिक हेड पे चेंजेस कितना होता है, दैट इज वन सेकेंड, सो काइनेटिक हेड पे
কারেন্ট রেট অফ চেঞ্জেস কতটা হয়, দ্যাট ইজ দ্য চেঞ্জেস ইন দ্য ভেলোসিটি বাই 2g, ইট ইজ v2 স্কয়ার মাইনাস v3 স্কয়ার বাই 2g। ওকে, আর ইসমে সে আমাকে কি বাদ দেনা পড়েগা, কিসকো মাইনাস করনা পড়েগা, দ্যাট ইজ নাথিং বাট ইওর ফ্রিকশন লস, দ্যাট ইজ নেগলিজিবল, সো ইউ ক্যান কনসিডার, ইউ ক্যান নট কনসিডার। ওকে, নাও হোয়াট ইজ দ্য ইনপুট, ইনপুট কে হয়, ইনপুট হ্যাঁ তোমার টার্বাইন কা আউটপুট হ্যাঁ ওই তোমার ইনপুট হ্যাঁ, ক্যুকি ড্রাফট উসকে বাদ হি লাগা লাগায়া গিয়া হ্যায়, তো ডাইরেক্ট টার্বাইন কা আউটপুট কে হ্যায়, দ্যাট ইজ v2 স্কয়ার বাই 2g। তো দ্য ইকুয়েশন উইল কাম, আউটপুট ইজ v2 স্কয়ার বি মাইনাস v3 হোল স্কয়ার বাই 2g বাই v2 স্কয়ার মাইনাস v2 স্কয়ার বাই 2g। সো ইয়ে হ্যায় তোমার নেট চেঞ্জেস ইন দ্য আউটপুট বাই ইনপুট, ইট ইজ দ্যাট ডাক্টিভ এফিসিয়েন্সি। নেক্সট আতা হ্যায়, সো ইয়ে হো গিয়া পুরো ডাক্টিভ কা খতম। ঠিক আছে, সো ডাক্টিভ মে হামনে কিয়া দেখা, ডাক্টিভ মে দেখা ইয়ে এক্সটেন্ডেড পোর্শন হ্যায়, এন্ড ইয়ে জো এক্সটেন্ডেড পোর্শন হ্যায় ইজ এক্সটেন্ডেড পোর্শন কা ইজ জো এক্সটেন্ডেড পোর্শন হ্যায় ইসটা পোর্শন কিয়া ইসমে হেল্প করতা হ্যায়, ব্যাক ফ্লো জো হোতা হ্যায় এয়ার অর ওয়াটার কা ইয়ে টার্বাইন মে ঘুসনে সে অ্যাভয়েড করতা হ্যায়, ক্যাসে বাই ইনক্রিজিং দ্য এরিয়া, এন্ড উসকা ক্যালকুলেশন দেখা, এন্ড ক্যালকুলেশন দেখলে পর एक बात कैलकुलेशन देखने के बाद हम लोगों ने एक डिजाइन एस्पेक्ट में एक चीज सोचा कि इसका जो इनलेट प्रेशर है वो इनलेट प्रेशर वेपर प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि कैपिटेशन नहीं। सो दिस इज ऑल अबाउट द ड्राफ्ट। नाउ देखते हैं स्पेसिफिक स्पीड ऑफ द टर्बाइन। तो स्पेसिफिक स्पीड ऑफ द टर्बाइन होता क्या है, ये स्पेसिफिक स्पीड होता है which will produce unit power, ये जो स्पीड है मतलब टर्बाइन का स्पीड है। हम क्या करेंगे, दो टर्बाइन लेंगे जियोमेट्रिकली सिमिलर, जियोमेट्रिकली सिमिलर मतलब इसका शेप सेम होगा, जो जियोमेट्रिकल डायमेंशन सेम होगा, इसका जो गेट ओपनिंग है ये सेम होगा, ये ब्लेड एंगल है ये सिमिलर होगा, मतलब सब कुछ सिमिलर है, लेकिन चेंजेस किधर है, इसका साइज पे। सो हम दो टर्बाइन लेंगे, ठीक है, एक हमारा जो प्रोटोटाइप टर्बाइन है जो मेन टर्बाइन है, और एक टर्बाइन है जो हमारा मॉडल टर्बाइन है, ठीक है, क्योंकि हर वक्त हम इंस्टॉल जब करेंगे तो हम डायरेक्टली प्रोटोटाइप इंस्टॉल नहीं करते, हम क्या करते हैं एक मॉडल को मॉडल बनाते हैं, एंड मॉडल को हम उसका बिहेवियर देखते हैं कि अगर ये हाइट है वो हाइट है तो मेरा जो इफेक्ट है वो कैसा होता है, एफिशिएंसी कितना है, और मेरा ये और अलग जो जो पैरामीटर्स है वो क्या क्या है। तो पहले हम मॉडल मॉडल पे एक एक कैलकुलेशन करते हैं कि मॉडल पे क्या है, फिर उसके बाद प्रोटोटाइप को हम रन करते हैं, ठीक है। सो ये जो मॉडल है ये मॉडल सेम जियोमेट्रिकल डायमेंशन है विद रिस्पेक्ट टू द प्रोटोटाइप, बट चेंजेस क्या है साइज पे, ये साइज चेंजेस होता है, ठीक है। सो हम एक मॉडल का ऐसा साइज के लेते हैं, ठीक है, दैट विल ज्योमेट्रिकली सिमिलर टू द प्रोटोटाइप, एंड दैट मॉडल विल प्रोड्यूस यूनिट पावर वर्किंग अंडर यूनिट हेड। तो जब वो मॉडल ऐसा साइज का बना दिया हम लोगों ने, वो यूनिट पावर प्रोड्यूस करेगा, जब वो वर्क कर रहा है अंडर यूनिट हेड पे, तब उस मॉडल का जो स्पीड होगा उसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक स्पीड, ठीक है। सो देखते हैं इसका कैलकुलेशन क्या है। सो ईटा जीरो इज इक्वल टू शाफ्ट पावर बाय वाटर पावर, ऑलरेडी जो ओवरऑल एफिशिएंसी इज इक्वल टू शाफ्ट पावर बाय वाटर पावर। सो ये शाफ्ट पावर हम सिंपली लिखते हैं पी, पी लिखते हैं। व्हाट इज वाटर पावर, इट इज नथिंग बट रो क्यू जी 88/1000, ये सब हम लोग बहुत बार कर चुके हैं, हम देख चुके हैं, ठीक है। सो फ्रॉम दिस इक्वेशन हम लोग ये बोल सकते हैं कि एफिशिएंसी जो सेम होगा, क्योंकि हम लोग मैंने बोल चुका हूँ कि ये ज्योमेट्रिकली सेम है। सो आई कैन से दैट पी इज इक्वल टू दिस इक्वेशन, ये वाला इक्वेशन है, ठीक है। तो अगर पी ये इक्वेशन है
So I can say that eta zero is constant, rho is constant, g is constant, thousand is constant. So ये जो p vary कर रहा है किसके रेस्पेक्ट पे, u into h net के रेस्पेक्ट पे. तो अगर हम डिस्चार्ज को चेंज कर देंगे और h net को चेंज कर देंगे तो हमारा जो प्रेशर पावर है वो भी चेंज हो जाएगा. ठीक है, नाउ कम ओवर हियर. तो इसे नॉर्मल क्लेचर पूछा है, ये देखते हैं ये नॉर्मल क्लेचर क्या है. फर्स्ट है डी इज द डायमीटर ऑफ द एक्चुअल टर्बाइन और द प्रोटोटाइप टर्बाइन, एन इज द स्पीड ऑफ द एक्चुअल टर्बाइन, डी इज द एब्सोल्यूट वेलोसिटी ऑफ द वाटर. ठीक है, मतलब वाटर जिस वेलोसिटी से अंदर घुस रहा है दैट इज योर वी वन. देन यू इज द टेंजेंशियल वेलोसिटी ऑफ द टर्बाइन, जो रन आउट रोटेट कर रहा है उसका वेलोसिटी है यू. एंड एन एस, एन एस इज नथिंग बट द स्पेसिफिक स्पीड ऑफ द टर्बाइन. तो हमको क्या निकालना है, हम लोगों को एक एन एस का इक्वेशन निकालना है. इसके हिसाब से निकालना है वो तीनों पैरामीटर के हिसाब से, एक पावर हो जाएगा, एक पावर हो जाएगा, एक स्पीड हो जाएगा, दूसरे बात एच एच हो जाएगा. क्यों, क्योंकि हम लोगों का जो थ्योरी था, जो कंसेप्ट था और जो डेफिनेशन था उसमें बोला गया है यूनिट पावर, यूनिट हेड एंड स्पीड. तो ये तीनों टर्म मेंशन है. तो हम जो स्पेसिफिक स्पीड का इक्वेशन हम निकालेंगे इन तीनों टर्म के रिस्पेक्ट में, हम स्पेसिफिक स्पीड का इक्वेशन निकालेंगे. सो देखते हैं, तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, तो पी वेरीज अस यू एंड एच नेट. और आप देखेंगे आप दिस यू एंड एच नेट किसके हिसाब से वेरी करते हैं. सो फर्स्ट है फाइव. फाइव क्या है, स्पीड रेशियो. स्पीड रेशियो इज यू बाई पी. तो ये फाइव कॉन्स्टेंट रहता है. तो अगर फाइव कॉन्स्टेंट रहेगा तो वी कैन से u varies as v. Okay. Now v is equal to root 2g into h net. Root 2g is constant. So we can say v varies as under root of h net. Okay. Clear. Then what is u? U varies as v. We can say then u varies as under root of h net. Yeah, hum bol sakte hain. Now what is u? U is equal to pi dn by 60. इधर pi constant है, 60 constant है. So we can say U varies d into n. ठीक है? Now U किसके साथ vary कर रहा था? H net के साथ vary कर रहा था. So we can say dn varies as H net under root. Okay. So what will be d? D varies as H net by n. Simple mathematics we are doing. Okay. Next come over here. That is Q. What is Q? U is equal to A into V, area into velocity. So, अगर हम radial flow turbine ले लें तो क्या है, pi V1 D1 into VF1. So, VF1 is V, we have considered that A is pi D1 V1. So, I can say area varies as B and D. Okay, so we can say B varies as D. Or we can say A that is a d square. Okay. कैसे एक के बाद एक लिंक कर रहे हैं, हम स्केलिंग कर रहे हैं, एक के बाद हम लिंक कर रहे हैं. ठीक है, सो ए वेरीज बी इंटू डी. ठीक है, और बी का यूनिट क्या है, मीटर पे है, डी का यूनिट क्या है, मीटर पे है. ठीक है, लेकिन जो टर्बाइन हम यूज कर रहे हैं मॉडल ऑफ प्रोटोटाइप का, इसका रिलेशन है बी वेरीज डी. मतलब जितना डी बड़ा होगा बी भी उतना बड़ा होना चाहिए, बी जितना छोटा होगा डी भी उतना छोटा होना चाहिए. सो वी कैन से बी वेरीज डी. Okay. So we can say A varies as D square. Now come over here. So we'll put that Q varies as D square and V varies as H net over here. And what is D we have got over here? D कहाँ पे गया? ये D हम लोगों को मिल चुका है. D is over there. So we'll put the value of D over here. So it will come under root of H net by N, इसका whole square. So Q आ जाएगा H net इसके पास 3 by 2 into n by n, sorry, by n. Okay, so p आ जाएगा, p क्या था, p था p varies as q into h net. तो q का तो वैल्यू निकल चुके हैं और h net को हम निकालना नहीं चाहिए. ठीक है, सो p विल कम h net टू दी पावर 3 बाय 2 बाय n स्क्वायर इनटू h net. सो इफ यू डू दिस मैनिपुलेशन इट विल कम p इज इक्वल टू k इनटू h net to the power 5 by 2 by n square.
नाउ इस के का वैल्यू निकालना है, के का वैल्यू क्या है। सो वी विल यूज द डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या था कि ये जो मॉडल का स्पीड है, जो मॉडल का स्पीड है उसको हम स्पेसिफिक स्पीड तभी कहेंगे जब ये यूनिट पावर प्रोड्यूस करेगा 100 यूनिट है। सो पावर का एक कर दो, एट को एक कर दो, तो स्पीड क्या हो जाएगा, एन एस हो जाएगा। तो पावर को एक कर दिया, यूनिट एट को भी यूनिट कर दिया, वन यूनिट कर दिया, तो स्पीड क्या हो जाएगा, एन एस हो जाएगा। सो पुट द वैल्यू ओवर हियर, वी विल गेट के इज इक्वल टू एन स्क्वायर, एन एस स्क्वायर। नाउ हम के का वैल्यू इसमें पुट करेंगे, तो अगर के का वैल्यू इसमें पुट कर दिया तो एन एस विल कम दिस, ओके, तो एन एस विल कम दिस, एन एस इज इक्वल टू एन अंडर रूट पी बाई एच टू पर 5/4। ये ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट द स्पेसिफिक स्पीड, ठीक है। एंड नाउ वन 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 थिंग आई विल टेल यू, ये जो स्पेसिफिक स्पीड है, जब भी कोई प्रॉब्लम करना तो ये डायरेक्ट आरपीएम नहीं डालना डालना, क्योंकि इसके यूनिट आरपीएम नहीं है। सो दैट्स व्हाई नो यूनिट इज गिवन, ठीक है। इसको हम बोलते हैं टाइप नंबर, एनएस को हम बोलते हैं टाइप नंबर। ये जो नंबर आएगा वो बोलते हैं टाइप नंबर। दूसरा है एक डायमेंशन लेस स्पेसिफिक स्पीड, उसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक नंबर। उसकी इक्वेशन क्या है, एन रूट पी बाई अंडर रूट रो इंटू जी इंटू एट टू दी पावर 5/4। सो इसमें एजम्पशन क्या क्या है, एजम्पशन है वर्किंग सरफेस इज इनकंप्रेसिबल एंड नो वेरिएशन इन द ग्रेविटी, ये कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड पे काम कर रहा है एंड देयर इज नो चेंजेस इन द प्रेशर डेंसिटी विद रिस्पेक्ट टू चेंजेस इन द प्रेशर, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं तक था, नेक्स्ट दिन नया स्टार्ट करेंगे यूनिट स्पीड ऑल दिस थिंग्स एंड उसके बाद सम प्रॉब्लम करेंगे। सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन देन यू कैन आस्क मी, कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो, एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन, ओके। सो आई थिंक यू डोंट हैव एनी क्वेश्चन, सो आई विल एंड दिस मीटिंग। थैंक यू, थैंक यू सर।